हेलो सभी यूट्यूब फैमिली वालों को मेरा सलाम, अस्सलाम वालेकुम। बाकी सभी लोगों को मेरा आदाब। मैं काफ़ी समय के बाद में आपके साथ हाजिर हूँ, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो लेके। बड़ा बेमिसाल एक नुस्खा लेके आया हूँ। इंशाल्लाह नुस्खे में बिल्कुल बहुत बड़ी जान है। इंशाल्लाह बेमिसाल नुस्खा है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा ही आपको मज़ा आने वाला है। और खांसी जुकाम, पुराने से पुराना नज़ला, पुरानी से पुरानी खांसी या कफ सीने के अंदर, फेफड़ों के अंदर, सांस वाली नली में, या यहाँ तुतलियों में, या यहाँ गले में, किसी भी प्रकार की कोई वायरल फंगस इन्फेक्शन है किसी भी प्रकार का, यानी कहीं पे भी कफ बैठ हुआ तो इंशाल्लाह बिल्कुल कफ निकल के बाहर पहुँचेगा इंशाल्लाह, अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के फजल करम से। बिल्कुल आप इस चीज़ से बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे। अल्लाह आपको शिफा कामयाबी अता करेगा। जैसे मैं आपको दवा बताऊंगा उसी तरीके से ही आप दवा बनाएं। तो चलते हैं सीधे नुस्खे की तरफ कि आपको जंगल में हर जगह मिल जाएगा, हर जगह, रोडों पे, सड़कों पे, गली रास्तों में भी होता है। जो सैर वगैरह होते हैं, नहरें वगैरह होती हैं, हर जगह होता है आग, यानी अकौआ। अकौए को सभी लोग जानते होंगे इंशाल्लाह। अकौआ, आग और मंदार, इन तीन नामों से जाना जाता है ये। वैसे नाम इसके और भी हैं। तो इसके पत्तों को, फूल को, इसकी लकड़ी को, जो चीज़ जो चाहें आप वो चीज़ इसकी ला सकते हैं। तो वो आपको लेके आना है। और साथ में आपको सेंधा नमक भी चाहिए, सेंधा नमक आपको चाहिए। तो सेंधा नमक आपको चाहिए। आपको दोनों चीज़ें मिलाकर कढ़ाई में या तवे पर आपको पकाना है, जलाना है, जलाना है। उसकी बिल्कुल आपको इतनी जलाना है कि वो लकड़ी, पत्ते, फूल बिल्कुल राख बन जाए, कोला बन जाए, यानी कि राख बन जाए। फिर उसको आप किसी भी चीज़ से, मतलब जब वो जल जाए, अच्छे तरीके से कोयला बन जाए, तो उसको आप पीस लें। लेकिन जितना ही आप पत्ते लेके आएँ, अकूए का वजन है उतना ही सेंधा नमक होना चाहिए। नमक सिर्फ सेंधा ही होना चाहिए। ये साधारण सादा नमक नहीं होना चाहिए, काला नमक नहीं होना चाहिए, सेंधा नमक ही होना चाहिए। तो दोनों चीज़ें वजन में बराबर हों, उसके बाद आप पकाएं। जब जल के बिल्कुल कोयला बन जाए तो उसको आपको पीस लेना है। और पीस के, वो तो वैसे ही पीसा हुआ होगा, लेकिन उसको और बारीक कर लें, किसी भी चीज़ से आराम से छान लें, कपड़े से छान लें। फिर उसको किसी शीशी में, कांच की शीशी में, किसी में भी आप उसको भर के रख लेंगे। अब आपकी दवा तैयार है, लेकिन अभी आपको एक चीज़ की ज़रूरत और है, वो है गाय का देसी घी। जी, गाय का देसी घी आपको चाहिए। कितनी पुरानी खांसी हो, कितनी ही पुराना नज़ला हो, जुकाम हो, कफ फेफड़ों में है, सीने में है, मैदे पे है, गले में है, यहाँ है या यहाँ है, कहीं भी कफ हो, बलगम या मुंह की रहा या टट्टी की रहा, बिल्कुल एकदम इंशाल्लाह निकलता ही चला जाएगा। लेकिन आपको कुछ दिन, कुछ समय तक लग के दवा आपको खाना है। ये नहीं है कि एक दिन या 2 दिन या 4 दिन आपने दवा खाई और फिर एक दिन 2 दिन खाई। जिनको पुराना नज़ला है तो उनको कम से कम 20 दिन में आराम लगेगा कि मुझे आराम है। मैं आपको बहुत ज़्यादा टाइम बताया मैंने कि ताकि आप बिल्कुल परेशान ना हो। तो 20 दिन में आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा, बहुत अच्छा आराम मिलेगा। तो देसी घी, गाय का देसी घी आपको चाहिए। ये दवा कितनी होना चाहिए? सिर्फ चने के बराबर, यानी जितना चना होता है, राजमा, राजमे का जो दाना होता है, सिर्फ चम्मच की डंडी से उतना लिया
या चना जो होता है, चने के बराबर आपने वो पाउडर लिया और थोड़ा सा गाय का घी में उसको मिलाकर और चाट लिया। सुबह और शाम को, यानी सुबह को खाने से 1 घंटे के बाद आपको लेना है, और दवा खाने के बाद आपको ये ख्याल रखना है, ध्यान रखना है कि 1 घंटे तक कुछ खाना पीना नहीं है, ना ही कुछ खाना है और ना ही कुछ आपको पीना नहीं। 1 घंटे तक कुछ खाना पीना नहीं है, ताकि दवा अपना अंदर पहुंचने के बाद अपना काम वो कर सके, आपको दिखा सके कि मेरे अंदर अल्लाह ने क्या शक्ति, क्या पावर अल्लाह ने मेरे अंदर रखा है। तो देखो, मैं अपना पावर मुझे दिखाने दो, कुछ खाना पीना। तो 1 घंटे तक आपको कुछ खाना पीना नहीं है। रात को आपको सोते टाइम, यानी कि जब सोने के लिए आप जब चलेंगे तो उसके बाद में जो है आपको कुछ खाना पीना है ही नहीं, तो सोते टाइम ले लें आप। 2 टाइम ही आपको लेना है, लेकिन कितनी लेना है? चने के बराबर, चना या मटर या राजमा का दाना जो होता है, सिर्फ थोड़ा सा लेना है, उसको थोड़ा सा लेना है। पाउडर जो सेंधा नमक का जो आपने बनाकर तैयार किया है, वो थोड़ा सा लिया, लेकिन आराम तभी होगा जब देसी घी में मिलाकर आपको उसको हल्के हल्के चाटना है। ये नहीं लिया और एकदम आपने पूरा खा लिया, निगल लिया, बिल्कुल नहीं, हरगिज़ नहीं, ये ऐसा बिल्कुल भी ना करें। आपको मिलाकर और उंगली से आपको चाटना है, ताकि वो आराम से आहिस्ता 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 अंदर पहुंचेगा। फिर 1 घंटे तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। अगर मेरी वीडियो जो मैं आपको नुस्खे बताता हूँ, अगर मेरे बताए हुए नुस्खों से जब आपको आराम हो तो लोगों को बताएं, अपने पास पड़ोसियों को बताएं, अपने मिलने वालों को बताएं, रिश्तेदारों को बताएं, और आपको भी दुआएं मिलेंगी और मुझे भी दुआएं मिलेंगी। चलते हैं। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और घंटी वाले निशान को ज़रूर दबाना, मेरा हौसला अफजाई करना, कि ताकि मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियो लेके आता रहूं। इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।